हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने वाली हूँ साउथ इंडियन की फेमस डिश इडली। इडली बनाने के लिए चाहिए 2 कप उष्ण चावल, 1 कप आवड़ा चावल, 1 कप धुली हुई उड़द की दाल। इसको 5-6 बार पानी बदल बदल कर अच्छे से धो लें, फिर 6 घंटे के लिए फूलने छोड़ दें। इसको एक बैटर रेडी कर लें। 1 घंटा पहले ही मैं 1 कप पोहा भिगोने दी थी, इसको भी साथ मिला के पीस लें। बैटर हम लोग का रेडी हो गया है, इसे 8 घंटे के लिए फूलने छोड़ दें। फिर स्वाद अनुसार नमक डालें, फिर अच्छे से मिला लें। इडली के बैटर को इडली के सांचों में डाल के इडली रेडी कर लें। देखिए, सॉफ्ट और सफ़ेद इडली रेडी है। वीडियो को अच्छे लगे तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कीजिएगा। थैंक यू।